बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज और आने वाले मज़ीद 3 से 4 रोज़ के दौरान जनवरी के बकिया दिनों के दौरान मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों में बारिशों के नए सिलसिलों की बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। महकमा मौसम डॉक्टर हनीफ की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक आज और आने वाले मज़ीद 3 से 4 रोज़ के दौरान जनवरी के बकिया दिनों के दौरान मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में मौसम खुश्क और गर्म रहेगा, जबकि इस दौरान मुल्क में शदीद कोहरा पड़ने का इम्कान है। इस दौरान रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खैबर पठवार के बेशतर इलाके, जबकि पंजाब के मैदानी और बाज़ जनूबी इलाकों में कोहरा पड़ने का इम्कान है। ताहम आने वाले 24 घंटों के दौरान कश्मीर, गिलगित-बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान के बालाई वस्ती इलाकों और सूबा सिंध के मैदानी इलाकों और बालाई इलाकों में सुबह के औकात में शदीद सर्दी होगी। इस दौरान किसी इलाके में धुंध पड़ने का इम्कान मौजूद नहीं। मौसम खुश्क और गर्म रहेगा, जबकि जनवरी के बकिया दिनों के दौरान दिन की औकात में तेज धूप होने की वजह से गर्मी महसूस होगी, जो आम तौर पर इस मौसम में गैर मामूली बात है। जबकि आने वाले दिनों के दौरान खासकर जनवरी के बाद फरवरी के आगाज में बारिशों का एक सिलसिला मुल्क को मुतासिर करेगा, जिसकी वजह से कश्मीर, गिलगित-बल्तिस्तान के पहाड़ों पर गरज चमक के साथ बारिश और बर्फबारी का इम्कान है। इसी सिलसिले से खैबर पठवार, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत वस्ती और जनूब मगरबी पंजाब के बहुत से इलाकों, सिंध के बालाई इलाकों और बलूचिस्तान के शुमाली वस्ती इलाकों समेत खैबर पख्तूनख्वा के बहुत से इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश, बाद मकामात पर मूसलाधार बारिश और ज़्यादा बारिश का इम्कान होगा।